राजू बोल रहा हूँ। हाँ सुन, मेरे को ना एक बंगला चाहिए रेस कोर्स और गोल्फ कोर्स के बीच में, और एक उसमें प्राइवेट तालाब भी चाहिए, और उसके अंदर वाटर प्रूफ मछलियाँ होनी चाहिए, और साथ में प्राइवेट स्टेडियम और एक मल्टीप्लेक्स पिक्चर देखने के। अच्छा चल, मैं बाद में फोन करता हूँ। ओके बाय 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 ये तेरे को क्या 8-10 लॉटरी एक साथ लगा क्या? नहीं रे बाबू भैया, ये लॉटरी वॉटरी ना सब गरीब लोगों का काम है, मैं तो बिजनेस करता हूँ। Hi guys, welcome to another video. मैं हूं आपका host Omi, and today we'll be discussing when's the next rally coming up. We've been seeing a correction and when's the next pump. So without any waste, let's get into our video. So now let's start our news and let's see what's happening in our news. तो अगर हम लोग देखें, SEC reportedly knocks out back Valkyrie's leverage Bitcoin ETF. The SEC does not appear to have appetite for more exotic Bitcoin future products. तो एक ETF आने की बात आ रही थी, which was gonna be a short BTC ETF. क्योंकि हम लोगों ने लॉन्ग देख ली है, नॉर्मल वाली ETF देख ली है, तो सम पीपल वांटेड टू इंट्रोड्यूस एक शॉर्ट ETF टू, कि अगर मार्केट नीचे जा रही हो, वो एक तरीके से बिटकॉइन का डाउन टोकन हो जाए, समथिंग लाइक दैट। बट इट्स अ गुड साइन कि SEC हैज ऑलरेडी रिजेक्टेड दैट। मैसिव न्यूज कमिंग फ्रॉम एल सेल्वाडोर, और उनके प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट ने कल ट्वीट भी किया, एंड दे वर बाइंग 420 मोर बिटकॉइन एंड दे जस्ट बॉट द डिप। सो वी आर लिविंग इन अ टाइम नाउ जहां पे कंट्रीज लिटरली कंट्रीज आर बाइंग डिप्स। Someone bought about 3,400 worth of ship last August. It's now worth 1.55 billion. So this is just insane, because I'm seeing meme coins ke andar full battle chal rahi hai. We saw a lot of things happening. So it's just quite crazy. And now we saw ki jaise hi ship ka pump khatam hua, now we're seeing Doge is rallying very hard at this current moment. Paisa hi paisa hoga. Litecoin transactions near all-time high after gaining ground in consumer finance. So this is another very good news, because it has a parallel effect on Bitcoin. Because Bitcoin and Litecoin are like brothers and sisters kind of a relationship. So in that relationship, when Litecoin's network is having a lot of transaction, that shows you that somehow the other, the Bitcoin network itself is allowing more transactions to happen and becoming more adoptive all over the world. So this very very bullish news when it comes to Litecoin, and I also expect ke yaar isse thoda sa price mein boost milega Litecoin ko bhi. Remember Litecoin ko ganda kar diya gaya tha lately, they made a massive manipulation wix jo uske sath last month about 45 days ago hui thi. So finally this is something bullish for Litecoin and people who are Litecoin lovers. Friday, jaw breaking 3.2 billion Bitcoin options expire, could kick start a new rally. So I also feel ke ye ho sakta hai, bilkul, this is a possibility, and I'm also counting on this at this moment, because I remember I told you guys 72 hours before an altcoin season starts, we're quite close to it already. We're seeing Ethereum dominance kafi upar already aa chuki hai, but what we have to wait is to see what's gonna happen in tomorrow's options once they expire, because we had a lot of people losing money in the last 24 hours when we had some massive dump in the market. It wasn't like as massive, but still massive, because we're at 67 and now we're at 58, and we were consolidating in between these days about 63 62 61, so it's still considered a massive dump. So that's all for the news section today. Let's get into CN, what's happening in our charts. And billions and billions and billions and billions and billions and billions. So if we see on Bybit liquidation data, this is just anybody can get into this, it's nothing special. तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि total एक घंटे में कितनी liquidation हुई है, 4 hours में, 12 hours में, and 24 hours में. So अगर हम 24 hours में देखें तो सबसे ज्यादा Bitcoin में हुई है, फिर Ethereum में हुई है, फिर obviously Shiba में हुई है, Doge में हुई है, Shiba में हुई है, Solana, Phantom, XRP and Phantom. I'm not sure what, oh this ADA. So अगर हम लोग देखें कि सबसे ज़्यादा लिक्विडेटेड कौन हुए हैं 24 आवर्स में, तो बाइनेंस में लॉन्ग्स हुए हैं. ओवरऑल देखा जाए तो सबसे ज़्यादा रेट जो था लिक्विडेशन का वो लॉन्ग्स का था, बिकॉज एवरीबडी वॉज टेकिंग टू मच लेवरेज इन द मार्केट. हर बंदा ऐसा लगा हुआ था कि भाई अब ऑल टाइम हाई टूट गए हैं, यहाँ से तो सब कुछ रॉकेट बनना है. बट ऑब्वियसली इट डजंट गो लाइक दिस, वी एक्सपीरियंस दिस अ लॉट ऑफ टाइम्स. बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर आ गए, नए नए इन्वेस्टर आ गए. सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, वी आर गोना गाइड यू गाइस मैन, डोंट वरी, वी आर गोना गिव यू ऑल द इन्फॉर्मेशन.
अगर हम लोग देखें शॉर्ट्स में जो लिक्विडिटी हुए हैं वो ह्यूबे एक्सचेंज में हुए हैं और बिटमैक्स के अंदर. इट्स अ वेरी गुड प्लेस टू सी के क्या क्या चल रहा है. ऑलवेज कीप एन आई हियर. जब बहुत ज़्यादा लेवरेजेस बढ़ जाएं मार्केट में, इट विल गिव यू एन आइडिया कि अभी क्या होने वाला है. फॉर एग्जाम्पल इफ वी सी वन आवर में चले आते हैं, तो वन आवर हमें बता रहे हैं कि सारे शॉर्ट्स जो थे वो सब जगह शॉर्ट्स लिक्विडेड हो गए. इसका मतलब मार्केट अब गुड मोमेंटम में आ गई है. वो अगेन गोइंग टूवर्ड्स अपवर्ड्स रैलिंग. सो लेट्स सी के कॉइन मार्केट कैप में क्या चल रहा है. कॉइन मार्केट कैप में देखें तो डोमिनेंस बिटकॉइन की है एट 44.3. इतनी की डोमिनेंस 19 के लेवल पर ऑलरेडी आ गई है, विच इज एन अमेजिंग साइन फॉर अस. टोटल क्रिप्टो मार्केट कैप इज 2.54 trillion, 2.86 इंक्रीज ओवर द लास्ट डे. लाइक आई सेड, टोटल मार्केट कैप जो है वो काफ़ी बूम कर रहा है. बिटकॉइन की डोमिनेंस को देखें तो 44.35, और डिक्रीज ऑफ 0.7% ओवर द लास्ट डे. तो डोमिनेंस ऑब्वियसली बीटीसी की स्लोली नीचे आ रही है. बिटकॉइन को देखें, इट्स अप 3% राइट नाउ. इथेरियम इज बैक अप, एवरीथिंग इज गोइंग बैक इनटू जोन, मार्केट इज गेटिंग बेटर. सोलाना इज अप. लेट्स सी के ओवरऑल मार्केट कैसी चल रही है. सो इफ आई सी ओवरऑल, देयर इज अ लॉट ऑफ ग्रीन राइट नाउ. एक मैसिव कल पुल बैक थी, मार्केट नीडेड अ करेक्शन फ्रॉम दैट पुल बैक. तो अब वो हो गया है, ऑल ऑफ दैट इज डन एंड डस्टेड. हमने एक अच्छा हेड एंड शोल्डर्स बनाया था बिटकॉइन के ऊपर. दो उसका टारगेट वॉज 55 फॉर सम पीपल वर सेइंग 52 53, बट आई थॉट नॉट एवरी टाइम इन माई एक्सपीरियंसिस व्हाट आई हैव विटनेस कि हर दफ़ा हेड एंड शोल्डर्स इज अ काइंड ऑफ पैटर्न. नॉट एवरी टाइम इट प्लेज आउट एग्जैक्टली, यू नो, एंड आई डोंट नो वाई, बट दैट्स हाउ आई व्हाट आई हैव नोटिस्ड ओवर द पीरियड ऑफ माई एक्सपीरियंस इन दिस मार्केट्स. तो 24% में देखते हैं, 24% में कौन ऊपर है. डोज कॉइन 31%, शिबा इनू 27-28 हो गया. सीक्रेट इज अप 12%, फैंटम इज अप 17%, कर्व डाउस फैंटम्स ओन टोकन इज अप 18%, हार्मनी वन इज अप, पॉलीगॉन इज अप, H&T, इंजन कॉइन, वेव्स, इलेक्ट्रम क्लासिक, थॉरचेन, रून. सो अ लॉट ऑफ कॉइंस आर गेनिंग बैक दिस मोमेंटम. वी न्यू दिस कॉइंस वर द वंस हु वर रैलिंग वेरी हार्ड इन द लास्ट वीक, और अब ये थोड़ा सा करेक्शन करने के बाद वापस अपनी मोमेंटम्स गेन कर रहे हैं. आवे इज डाउन, रिफ इज डाउन, XDC नेटवर्क इज डाउन, टेलकॉइन इज डाउन, DCR इज डाउन, यर्न फाइनेंस डाउन, स्टैक्स हैव बीन डाउन फॉर अ लॉन्ग टाइम नाउ. रेन, QNT, सुशी स्वाप, आर वी वन ऑफ माई फेवरेट कॉइन्स सफरिंग हैविली. आई हैव इवन बीन सीइंग हिम पंपिंग. मैक्स गोज टू 48, द नाइस प्लेसेस वी इवन रीच वाज लाइक 60 62 64. So, crypto greed and fear index, great to see we're at 60C. This just shows that we're gonna have some nice pumps. We've already corrected 84 some 70s mein aaye, 70 some 60s mein aa gaye. So we're at a nice zone already. Altcoin index mein dekhen to alt season mein we're increasing, we're already at 63 now. Altcoin month mein jaye to we were already have lost it everything, we're at 8 aur ab hum 27 ho gaye hain. और ऑल कॉइन ईयर में भी जाएं तो वेर एट 67. सो ओवरऑल इफ आई सी वेर गेटिंग क्लोजर एंड क्लोजर टू द स्टार्ट ऑफ ऑल सीजन. प्रैक्टिकली आई फील लाइक वी जस्ट लाइक इंचेस अवे नाउ और किसी भी वक्त हम स्टार्ट कर सकते हैं. ओवरऑल इफ वी सी द टॉप परफॉर्मेंस इन लास्ट सीजन 90 डेज, तो उसमें FTM है, शिब है, सोलाना है, एंड ऑलराइट दिस अ लॉट ऑफ सम कॉइंस, दिस डोज, मैटिक, सोलाना, हार्मनी वन, EGLD, रून, H&T. So keep an eye here also, it could just help you know ki kaun se coins pump kar rahe hain and have been performing well, so you can just start grabbing them and keep an eye on them. So let's see ke hamare charts mein kya chal raha hai aaj, what is happening. So Ethereum ki dominance se hum start karte hain. If I see Ethereum's dominance, to volume ko band kar dete hain so we can see it clearly. Ethereum ki dominance is work apni trend line ko test kar rahi hai, beautifully going up and up and up. Obviously for us we like ke jo hai market in levels mein aa jaye, we're already reaching that. We can clearly see the picture of that in 4 hours. There we go. To hum cha rahe market in levels mein aa jaye, we're gonna have a massive nice alt season if we get there, and it's in a nice good trend. Thoda sa test ho raha hai, but overall the market of Ethereum dominance looks very good. BTC की डोमिनेंस को देखें तो इट्स कमिंग डाउन, कीप्स, आई हैव टू कीप अलाइनिंग द ट्रेंड लाइन अगेन एंड अगेन. कल तक हम लोग यहाँ थे, थोड़ा सा ऑब्वियसली वोंट बी गोइंग डाउन इन अ स्ट्रेट लाइन, यू नो, लाइक आई टोल्ड यू गाइस 1000 टाइम्स. तो विल थोड़ा थोड़ा मेक हियर देयर, बट ओवरऑल इट्स गुड.
तो व्हाट वी कैन सी नाउ इज द बिग बॉय इज अवेकिंग एंड द बिग बॉय इज राइजिंग. तो बीटीसी वापस जो है पंप मार रहा है. यहाँ पर हम लोग ने एक अच्छा सा एक लेवल बना लिया था और वेज सा बन रहा था. बट गुड टू सी वी डिडंट होल्ड अप टू लॉन्ग एंड वी हैव ब्रोकन आउट. बहुत सारी रेजिस्टेंस का भी फेस करना होगा क्योंकि वी डम फ्रॉम हियर ऑल दिस रेजिस्टेंस. सो इट्स नॉट गोना बी एन इजी रोड बट होपफुली बेटर देन गोइंग डाउन राइट. डंप होने से तो बेहतर है कि हम ऊपर के लेवल्स को मेंटेन करें. तो यहाँ पर भी अगर हम लोग देखें तो ओवरऑल गुड सिचुएशन फॉर ईथरियम एज वेल. अगर हम ईथरियम के अंदर देखें, लेट मी ओपन दैट चार्ट. एक और ये भी चीज़ मैंने नोटिस की थी, गुड टू शेयर विद यू गाइज. अच्छा हुआ हम चार्ट स्किप करे थे. अगर ये देखें ना तो ये फिप की ट्रेंड लाइन चल रही है. तो फिप की ट्रेंड लाइन के ऊपर से भी हम लोग नीचे गए, ट्रेंड लाइन को टेस्ट किया एंड देन वी जस्ट बाउंस पंप फ्रॉम द ट्रेंड लाइन इटसेल्फ. अच्छा अब मैं आप लोगों को दिखाने जाता हूँ ये वाला चार्ट. सो इफ वी सी इसमें जो है हम लोगों ने एग्जैक्टली ये लेवल्स मेंटेन किए, ठीक है ना. आप देख भी सकते हैं एग्जैक्टली ये लेवल्स मेंटेन किए. तो इसका मतलब ये जो है ना 300884 ये हमारा एक बहुत अच्छा की जोन है. इसको साथ लेके चलें. यहाँ पे हमेशा अपने आप बाय ऑर्डर्स रखेगा, ठीक है. अगर हम लोग फिर भी नीचे आए तो वी कैन ग्रैब इट अगेन हियर. ओवरऑल इट्स लुकिंग बुलिश टू मी. आई एक्सपेक्ट स्टिल क्योंकि हमने अभी तक अपना 4500-600 का टारगेट नहीं अचीव किया. इसमें भी एक हेड एंड शोल्डर्स बना था जिसका टारगेट था 4500-600 जो नहीं अचीव हुआ. दैट ऑलरेडी शोड यू कि ये वाला हेड एंड शोल्डर्स भी बीटीसी का इज नॉट सो एक्यूरेट. हेड एंड शोल्डर्स आर गुड, दे आर साइन बट नॉट एवरी टाइम दे आर एक्यूरेट. ए एक्सिस भी बहुत अच्छा लग रहा है. ए एक्सिस ने फिर वही काम किया, ऊपर गया, रिजेक्ट हो गया, मोमेंटम नहीं थी, वॉल्यूम भी नहीं है आजकल मैं देख रहा हूँ ए एक्सिस में. तो अब यहाँ पर थोड़ा कंसोलिडेट कर रहा है. एवे इट्स ऑल राइट. एवे नीचे आ गया. एवे ने कल जो है बट एक ज़बरदस्त पम्प दिखाया. लाइक यू कैन सी 1-460 एंड देन डम. दिस वॉज लाइक शॉर्ट्स की वीक थी आई गेस. बहुत सारे शॉर्ट्स खुले हुए थे उस वक्त तो दे गॉट लिक्विडेटेड. अडा भी एक पम्प ला रहा है. अडाज अप 5%. तो हमारे सपोर्ट जोन में वापस आ गया. बॉटम के अंदर डी सी ए करके चले यहाँ से. XRP is up 6%. ये भी हमारे फिर सपोर्ट जोन से उठ रहा है. RBB भी जो है वो एक ऑल राइट है, बहुत कंसोलिडेट कर रहा है. दिस इज़ लाइक अ न्यू एरिया फॉर इट. यूजली वो इधर ऊपर ऊपर ही ट्रेड करता था. सोलाना में भी हम देख रहे हैं एक पंप आ रहा है. सोलाना ने एक अच्छी सी करेक्शन ली यहाँ पर एंड 170 की विक्स. अब ये वापस पंप करना शुरू हो गया है. सबको जो है पहले अपने ऑल टाइम हाई, सोलाना हो गया, ईथरियम हो गया, इन लोगों को पहले अपने ऑल टाइम हाई तोड़ने होंगे कि मार्केट जो है वो एक अच्छी बुल ट्रेंड में आ जाए. अभी हम साइकिल में तो हैं लेकिन ट्रेंड्स जो है ना वो बहुत ऊपर नीचे चल रहे हैं. बट आई हैव सीन दिस इन 2017, 2013 और फिर 2018 में जो गंदा डंप आया था उसमें भी हम लोगों ने ऐसी चीज़ देखी थी कि ऊपर नीचे ऊपर नीचे. सो डॉट मेनली हम देखें तो ऑल मार्केट इज़ ग्रीन राइट नाउ और बहुत मज़ा आ रहा है. फाइनली वी आर सीइंग कि कल के डंप के बाद वी आर पिकिंग अप स्टीम. मीना को देखते हैं. मीना जस्ट एक्सप्लोडेड. मीना को मैं बहुत टाइम से बोल रहा हूँ कि मेरे सपोर्ट जोन से इसको साथ लेके चले. अभी भी ऊपर गया था, यहाँ आया, ऊपर गया, बट ऑब्वियसली फिप जोन्स भी थे सो इट कांट जस्ट कीप गोइंग अप एंड अप. तो वो फिप के लेवल से रिजेक्ट होकर नीचे आ गया. अब वापस ऊपर जाएगा. होपफुली वी हैव इन आवर मोमेंटम, इसको तोड़ देगा. अब मैंगो मार्केट्स रे भी पम्प करना शुरू. बहुत अच्छी लग रही है. 1 inch और शिप जो है अब वो साइड पकड़ रहे हैं. कल एक दो दिन से वो ही सिर्फ पम्प कर रहे थे. रून इज़ पम्पिंग अगेन. EOS इज़ लुकिंग गुड. ओवरऑल इफ़ आई सी द मार्केट लुक्स रियली गुड. तो हम एक प्राइस एक्शन प्लान देख लेते हैं BTC का एंड देन वी कैन फिनिश टुडेज वीडियो. सो आई एक्चुअली मेड वन एक्शन प्लान yesterday. देखते हैं वो कहाँ है. तो इसको अगर हम लोग देखें, ये तो हमारा बुल साइकिल का अभी फुल ट्रेंड में. ये मैंने आप लोगों को लास्ट टाइम भी दिखाया था. लेट्स सी दिस एक्शन प्लान अगेन. जब भी हम लोग एक अप ट्रेंड से आते हैं फिर हम एक ट्राइंगल में फंस जाते हैं, फिर हम एक्सप्लोर होते हैं. और जब भी हम लोगों को फॉलिंग वेजेस नज़र आते हैं दैट ऑलरेडी शोज अस कि हम लोग नीचे आने वाले हैं. ये एक हमारे अच्छा इंपॉर्टेंट की जोन है. यहाँ से वी काइंड ऑफ वेंट इन अ डाउन ट्रेंड बट आई ड्रू दैट टू नो कि हमें अब ये लाइन तोड़नी है. तो दैट वुड बी अ कन्फर्मेशन कि अब हम रैली करने वाले हैं ऊपर. बाकी इफ़ आई लुक एट BTC जनरली लुक्स वेरी गुड, वेरी बुलिश. तो दिस इज़ द थिंग आई डू यस्टरडे एंड आई वांट टू शेयर विद यू गाइस. इसमें दो सिनेरियो थे.
एक था कि ये हेड एंड शोल्डर्स बना, आप नीचे आ गए, हेड एंड शोल्डर का टारगेट होना चाहिए था 54 लेकिन नहीं आए, हेड एंड शोल्डर की नेक तोड़ी और नेक तोड़ने के बाद इसलिए मैंने ये लाइन ड्रॉ की थी कि हम यहाँ से चले जाएंगे, आइदर दिस इज गना जॉइन इट फ्रॉम हियर, ठीक है ना, और आइदर वी वुड हैव जॉइंड इट फ्रॉम हियर लाइक दिस, सो आइदर वे अभी के जो हमें पैटर्न है वो दिखा रहा है कि वो जॉइनिंग फ्रॉम हियर, मे बी वर गना डू दिस नाउ एंड देन गो अप, बिकॉज वी हैव टू वन टाइम प्रॉब्ली कम डाउन मोर बिफोर वी कैन गो अप फर्दर. So that's all for today's video, guys. I hope you like my technical analysis and you love today's video. If you did, smash the like button. And कोई परेशानी है, कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही है, so you can reach out to me on Twitter and Instagram and subscribe to my channel. Share your thoughts in the comment section and take care of yourself, guys. Today's gonna be a bumpy ride, so do keep an eye on Ethereum's dominance, Bitcoin's dominance, and that's all for today's video, guys. Bye bye and take care.